Hi, I am Shivani, biomedical engineer at IQMedi, and today we are here to discuss one of the most important machine of gynae or labor department, which is fetal monitor, and why it is important because fetal monitor जो होता है वो यूज होता है फीटल की हार्ट की साउंड को सुनने के लिए एंड फीटल के हार्ट रेट को मेजर करने के लिए। सो आज हमारे पास फीटल मॉनिटर है। तो पहले तो चेक करते हैं कि मशीन आपको मिलती कैसी है। तो ये इसका बॉक्स है। इस बॉक्स में आपको मिलता है फीटल डॉपलर मशीन। ये मशीन का ट्रांसड्यूसर है विथ रिचार्जेबल बैटरी होती है इसमें, विथ अडेप्टर आपको मिलता है मशीन को चार्ज करने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड फॉर एनी क्वेरी यू कैन विजिट आवर वेबसाइट www.eqmedi.com।